हेलो दोस्तों, नमस्कार। मौसम तक राजस्थान डीआरटी चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आइए दोस्तों बात करते हैं आने वाले 24 घंटों के अंदर राजस्थान के मौसम पूर्वानुमान की। साथ ही बात करेंगे 23, 24 और 25 अक्टूबर को राजस्थान के किन इलाकों में बारिश की दुनिया होने वाली है और किन किन इलाकों में मौसम शुष्क रहने वाला है। साथ ही बात करेंगे डब्ल्यूडी के कारण राजस्थान का कौन से इलाके सर्वाधिक प्रभावित होने वाले हैं। ये संपूर्ण जानकारी आपको इसी वीडियो में दी जाएगी, तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो में सर्वप्रथम बात करते हैं संपूर्ण भारत पर बने मानसूनी सिस्टमों की बात करें तो एक सर्कुलेशन की बात करें तो पंजाब हरियाणा के सटे पाकिस्तान के सटे पश्चिमी इलाकों पर वर्तमान में केंद्रित हैं। डब्ल्यूडी की बात करें तो वर्तमान में देखा जाए तो ये अफगानिस्तान के आसपास वर्तमान में उत्तर के इलाकों में वर्तमान में केंद्रित हैं और ये आने वाले 24 घंटों के बाद इसका प्रभाव राजस्थान सहित उत्तर भारत में आपको देखने को मिल सकता है। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की पश्चिमी उत्तरी इलाकों में देखा जाए तो इन क्षेत्रों में कल और आज 2 दिन लगातार तेज हवा चलने की संभावना है। हो सकता है कहीं कहीं हवा की स्पीड 30 से 35 किलोमीटर प्रति घंटा की भी हो सकती है। जैसलमेर सहित देखा जाए जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर, बाड़मेर के कुछ उत्तरी इलाकों में देखा जाए तो इन क्षेत्रों में हवा की गति काफ़ी तेज़ है। जैसे ही 23 अक्टूबर को हवा की गति रुकते ही बारिश की गतियाँ शुरुआत देखने को मिलेगी, क्योंकि उसी समय अरब सागर से आने वाली नम हवाएं और डब्ल्यूडी के मिले जुले प्रभाव के कारण राजस्थान के उत्तर पश्चिमी इलाकों में कहीं कहीं तेज़ से मध्यम बारिश की गतियाँ होने की संभावना है। बाकी संपूर्ण भारत में देखा जाए तो वर्तमान में आप देख सकते हैं मौसम मुख्यतः शुष्क है, परंतु दक्षिणी प्रायद्वीप के आसपास बने एक सर्कुलेशन के प्रभाव से देखा जाए तो इन क्षेत्र में कहीं कहीं तेज से भारी बारिश की दुनिया आने वाले 24 घंटों तक आपको देखने को मिल सकती हैं। आइए आगे बात करते हैं संपूर्ण भारत में 23 अक्टूबर को किस प्रकार का मौसम रहने वाला है और राजस्थान पर डब्ल्यूडी का प्रभाव किस प्रकार रहेगा, जिसमें आप देख सकते हैं ये जीपीएस आईएमडी के मॉडल के अनुसार देखा जाए तो 23-24 अक्टूबर का पूर्वानुमान है, जिसमें आप देख सकते हैं राजस्थान के उत्तर पश्चिमी इलाकों से लगाकर जिसमें जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर, गंगानगर, चूरू, अलवर तक कहीं कहीं आपको तेज से मध्यम बारिश की दुनिया देखने को मिल रही है। जिसमें विशेषकर देखा जाए गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर के कई इलाकों में देखा जाए तो इन क्षेत्रों में कहीं कहीं मध्यम से तेज बारिश की दुनिया आपको देखने को मिल सकती हैं। बाकी देखा जाए खंड बारिश की दुनिया की बात करें तो भी जालौर तक, जोधपुर, चूरू, अलवर, जयपुर तक आपको कहीं कहीं खंड बारिश की दुनिया जरूर देखने को मिलेगी। आइए आगे बात करते हैं संपूर्ण राजस्थान में 23, 24 और 25 अक्टूबर को किस प्रकार का मौसम रहने वाला है। जैसलमेर के उत्तर पश्चिमी उत्तर पूर्वी भागों में देखा जाए जोधपुर के उत्तर, बीकानेर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर के इलाकों में देखा जाए तो इन क्षेत्रों में कहीं कहीं मध्यम से तेज, कहीं कहीं ओलावृष्टि जैसी गतिविधियाँ आपको देखने को मिल सकती हैं। हो सकता है कहीं कहीं आपको तेज ओलावृष्टि की गतिविधियाँ भी बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ के क्षेत्रों में आपको देखने को मिल जाए। बाकी खंड बारिश की दुनिया की बात करें तो जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, नागौर, जयपुर, सीकर, अलवर, दौसा और भरतपुर के क्षेत्रों में देखा जाए तो इन क्षेत्रों में 23, 24 और 25 अक्टूबर को आपको इस क्षेत्रों में खंड बारिश की दुनिया देखने को मिलेगी। बाकी संपूर्ण राजस्थान में देखा जाए तो सिरोही, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, कोटा संभाग, भरतपुर संभाग, जयपुर संभाग में देखा जाए तो कहीं कहीं हल्की बारिश की दुनिया के साथ मौसम मुख्यतः शुष्क रहने की संभावना है। आने वाले 24 घंटों में राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के पश्चिमी इलाकों में तेज हवा के साथ कहीं कहीं तेज हवा चलने की संभावना है और विशेषकर देखा जाए तो बाड़मेर के उत्तरी भाग, जैसलमेर, जोधपुर के उत्तरी भाग, बीकानेर, चूरू, गंगानगर और हनुमानगढ़ में आने वाले 24 घंटों में ये तेज हवा चलने की संभावना है और बाद में इसी हवा की गति में कुछ कमी देखने को मिलेगी और कमी के साथ ही आपको मौसमी बदलाव के साथ कहीं कहीं बारिश की दुनिया की शुरुआत आने वाले 24 घंटों के बाद आपको देखने को मिल सकती हैं। बाकी राजस्थान में देखा जाए तो आज मौसम मुख्यतः संपूर्ण राजस्थान में शुष्क रहने की संभावना है। जालौर, पाली, सिरोही, राजसमंद, उदयपुर इन क्षेत्रों में देखा जाए इन क्षेत्रों में मौसम मुख्यतः शुष्क रहने की संभावना है। राजस्थान में सर्दी की आगमन की बात करें, जैसे ही डब्ल्यूडी का प्रभाव 25 अक्टूबर से हटेगा तो राजस्थान के संपूर्ण इलाकों में एक बार फिर से उत्तर पश्चिमी शुष्क हवाओं के चलने की संभावना है, जिस कारण से ये उत्तरी पहाड़ी राज्यों के आसपास हुई बर्फबारी और बारिश के कारण मौसम में ठंडक के साथ ही ठंडी हवाएं चलने की संभावना है, जिस कारण से राजस्थान में सर्दी का प्रकोप की बात करें तो 25 अक्टूबर से ही राजस्थान में सर्दी का प्रकोप बढ़ने की संभावना है। तो दोस्तों आज की जानकारी के लिए बस नहीं। मौसम तक राजस्थान डीआरटी चैनल पर बनाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।